देख पा रही हूँ आपका इश्यू है, फोन आपका टर्न ऑन नहीं हो रहा है। ओके, प्लीज आप लाइन पे बने रहे, मैं चेक करती हूँ। आपने ऑलरेडी प्रीवियसली हमसे कांटेक्ट कर चुके हैं इस रिगार्डिंग। जी। ओके, टिकट आपका वगैरह टिकट भी जनरेट हो चुका है। जी। मैं चेक करती हूँ। आपके डिवाइस पिकअप नहीं हुए हैं क्या अभी तक? नहीं, मेरा डिवाइस अभी पिकअप ही नहीं हुआ। और जैसे ही हमने फिर उनसे बात करी, उनने हमें बताया कि जो आपकी कंप्लेन है वो इरेज तो हो चुकी है, पर वो उन्हें शो ही नहीं हो रही है। कुछ टेक्निकल इश्यूज की वजह से जो है आपका जो ये टेम्परेरी जॉब शीट है वो परमानेंट जॉब शीट में कन्वर्ट नहीं हो पाया है। एक हफ्ते पहले से जो है साइट पे काम चल रहा था, इस वजह से कुछ टेक्निकल इशू की वजह से जितने भी कस्टमर्स का जो था, तो अच्छा। इस वजह टेक्निकल इशू की वजह से कैंसिल हो गई।